जय माता दी सभी भक्तजनों को। आज हम माँ दुर्गा के 9 रूपों के बारे में जानेंगे। प्रथम रूप माँ शैलपुत्री का है, जो नवरात्रि के पहले दिन पूजा जाता है। आज हम माँ शैलपुत्री के प्रिय भोग, प्रिय रंग और माता शैलपुत्री की कथा आरती सुनेंगे। तो शुरू करते हैं। बोलो जय माँ शैलपुत्री। दुर्गा जी पहले शिव रूप में शैलपुत्री के नाम से जानी जाती हैं। ये ही नव दुर्गाओं में प्रथम दुर्गा है। पर्वतराज हिमालय के घर पुत्री रूप में उत्पन्न होने के कारण इनका नाम शैलपुत्री पड़ा। नवरात्र पूजन में प्रथम दिवस इन्हीं की पूजा और उपासना की जाती है। इनका वाहन वृषभ है, इसलिए यह देवी वर्षारूढ़ा के नाम से भी जानी जाती हैं। इस देवी ने दाएं हाथ में त्रिशूल धारण कर रखा है और बाएं हाथ में कमल सुशोभित है। यही सती के नाम से भी जानी जाती हैं। भगवान शंकर की भांति माँ का निवास भी पर्वतों पर है। प्रत्येक प्राणी में माँ का स्थान नाभि चक्र से नीचे स्थित मूलाधार चक्र में है। यही वह स्थान है जहाँ माता कुंडलिनी के रूप में रहती हैं। माँ शैलपुत्री की उपासना में योगी एवं साधक अपने मन को मूलाधार चक्र में स्थित करते हैं। इसी स्थान से योग साधना का प्रारंभ होता है। माता साधक को साधना में लीन होने की शक्ति, साहस एवं बल प्रदान करती हैं। साथ ही आरोग्यता का वरदान भी देती हैं। माँ शैलपुत्री समस्त वन्य जीव जंतुओं पर अपनी कृपा बरसाती हैं। जो भी माता की पूजा उपासना श्रद्धा भक्ति के साथ करता है, माँ शैलपुत्री उन्हें अभयदान देती हैं। माता अपने भक्तों को आकस्मिक आपदाओं से भी मुक्त करती हैं। उन्हें धन, वैभव, मान, सम्मान और प्रतिष्ठा दिलाती हैं। कर्ज, व्याधियों, शनि प्रकोप से बचने के लिए माँ शैलपुत्री की आराधना अवश्य करनी चाहिए। नवरात्रि के प्रथम दिन माँ शैलपुत्री को सफेद या लाल रंग के पुष्प अर्पित करें। गाय के दूध से बने पकवान एवं मिष्ठान का भोग लगाने से माँ प्रसन्न होती है। माँ को सफेद रंग का भोग अर्पित करें, सफेद रंग की मिठाई चढ़ाएं तथा भक्तों की मनोकामनाओं को पूर्ण करती हैं। साथ ही भक्त के घर की दरिद्रता को दूर करके उसके घर के सभी सदस्यों को रोग मुक्त करती हैं। इनको प्रसन्न करने के लिए कन्या को कंघा, हेयर ब्रश, हेयर क्रीम या हेयर बैंड उपहार में दे। पिपरमिंट युक्त मीठे मसाले का पान, अनार या गुड़ से बने पकवान माँ शैलपुत्री को अर्पण करें। इसके पश्चात सह परिवार आरती करें। माँ शैलपुत्री का मंत्र है वंदे वांछित लाभाय चंद्रार्धकृत शेख राम वर्षारूढ़ा शूलधरा शैलपुत्री यशस्विनी। माँ शैलपुत्री की कथा। एक बार जब सती के पिता प्रजापति दक्ष ने यज्ञ किया तो इसमें सारे देवताओं को आमंत्रित किया, पर अपने दामाद भगवान शंकर को नहीं। सती अपने पिता के यज्ञ में जाने के लिए विकल हो उठी। शंकर जी ने कहा कि सारे देवताओं को निमंत्रण किया गया है, उन्हें नहीं। ऐसे में वहां जाना उचित नहीं है। परंतु सती संतुष्ट नहीं हुई। सती का प्रबल आग्रह देखकर शंकर जी ने उन्हें यज्ञ में जाने की अनुमति दे दी। सती जब घर पहुंची तो सिर्फ माँ ने ही उन्हें स्नेह दिया। बहनों की बातों में व्यंग और उपहास के भाव थे। भगवान शंकर के प्रति भी तिरस्कार का भाव था। दक्ष ने भी उनके प्रति अपमानजनक वचन कहे। इससे सती को कलेश पहुंचा। वे अपने पति का यह अपमान न सह सकी और योग अग्नि द्वारा अपने आप को जलाकर भस्म कर लिया। इस अनिष्ट से व्यथित होकर शंकर भगवान ने केश से वीरभद्र को उत्पन्न कर दक्ष प्रजापति का यज्ञ विध्वंस करने हजारों गणों के साथ भेजा और उस यज्ञ का विध्वंस करा दिया। यही सती अगले जन्म में शैलराज हिमालय की पुत्री के रूप में जन्मी और शैलपुत्री कहलाई। शैलपुत्री पार्वती जी की कठोर तपस्या के बाद उनका लोक कल्याण की भावना से विवाह फिर से भगवान शंकर से हुआ। शैलपुत्री शिव की अर्धांगिनी बनी। इस दैवीय कथा का महत्व और शक्ति
अनंत है। जो इस कथा को सुनता और पढ़ता है उसकी माता शैलपुत्री सभी मनोकामना पूर्ण करती है। तो बोलो माँ भगवती की जय, माँ शैलपुत्री की जय। अब हम माँ शैलपुत्री की आरती सुनेंगे। शैलपुत्री माँ बैल असवार, करे देवता जय जयकार। शिव शंकर की प्रिय भवानी, तेरी महिमा किसी ने न जानी। शैलपुत्री माँ बैल अशिवार, पार्वती तू उमा कहलावे। जो तुझे सुमरे सो सुख पावे, रीति शीति परवान करे तू। दया करे धनवान करे तू। शैलपुत्री माँ बैल अशिवार, करे देवता जय जयकार। सोमवार को शिव संग प्यारी, आरती तेरी जिसने उतारी। उसकी सगरी आस पुजा दो, सगरे दुख तकलीफ मिला दो। घी का सुंदर दीप जला के, गोलगिरी का भोग लगा के। श्रद्धा भाव से मंत्र गाए, प्रेम सहित फिर शीस झुकाए। शैलपुत्री माँ बैल अशिवार, करे देवता जय जयकार। जय गिरिराज किशोरी अम्बे, शिव मुख चंद्र चकोरी अम्बे। मनोकामना पूर्ण कर दो, भक्त सदा सुख संपत्ति भर दो। जय शैलपुत्री माँ जय शैलपुत्री, जय बोलो माँ शैलपुत्री की। माई सचिया जोता वाली माता, तेरी सदा ही जय।